بلے خواتین حضرات ایک بار پھر ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ اس خوبصورت سی محفل میں اس کا نام ہے برکت رمضان اور ہو رہی ہے یہ نیوز ون پر میں کہتی ہوں یہ خوش نصیبی ہے نہ صرف میری بلکہ اس ادارے کی بھی کہ رب تعالیٰ نے اور پھر آقا نے اس کو اپنے میلاد کے لیے چنا اس کے علاوہ میں اور کچھ نہیں کہہ سکتی جہاں جہاں عید آنے والے کی جو ایک خوشیاں ہوتی ہیں وہاں پر کچھ ایسی بھی عیدیں ہیں جہاں دکھ تو نہیں ہے لیکن ایک بوجھ ہے ایک ڈر ہے اور وہ ڈر ان ماں باپ کا ہے جن کے ہاں عید تو آ رہی ہے لیکن جن کی بیٹیوں کی شادیاں بھی ہیں جن بہنوں کی شادیاں بھی ہیں اور وہ شادیاں کیسے ہوں گی حالات تو دیکھیے مہنگائی تو دیکھیے اپنی بیٹیوں کو اپنی جگر کے ٹکڑے کو اپنی بوٹیوں کو پھینک تو نہیں سکتے نا پہلے آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہم آج آپ کو کن سے ملوا رہے ہیں اس کے والد فوت ہوئے ہوئے پانچ بیٹی ہیں اور ایک بیٹا ہے بیٹا بس تھوڑا بہت کام کرتا تھا اسی کے چکروں میں ابھی باہر کا یہ گھر پہ آتا ہی نہیں ہے نشے وشے میں لگ کے اب جیل میں پڑا ہوا دو بیٹیوں کی شادی پہلے کرائی اب دو ان کی کرنی شادی کی تاریخ 10 جولائی ہے راشن وغیرہ کہیں سے مل جاتا ہے کوئی جہاں جان پہچان ہے وہاں جاتی ہوں کوئی 500 دے دے کوئی 1000 دے دے اسی سے گزارا ہوتا ہے اگر کچھ کر دو تو مہربانی نہیں کرو تو پھر بھی مہربانی آپ کو دعائیں دوں گا بلکیس باجی ہمارے ساتھ ہیں اس وقت روئیے نہیں نا بلکیس باجی بیٹا قریب کرنا ہوتا ہے مائک رو کیوں رہی ہیں کیوں رو رہی ہے ماشاءاللہ دو کی پانچ بیٹیوں سے دو کی تو کی ہے نا بالکل اللہ نے عزت کے ساتھ خوش ہے وہ دونوں ماشاءاللہ بہت خوش ہے کیوں رو رہی ہیں کیونکہ میں خود کرنا چاہتی تھی کسی کی امداد نہیں لینا چاہتی تھی مدد کون کوئی آپ کے خیال میں کوئی انسان کسی کی مدد کر سکتا ہے بلکیس باجی آپ کو لگتا ہے کوئی انسان ان میں سے کوئی ہم جو بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں آپ کو لگتا ہے ہماری اتنی اوقات ہے ہم کسی کو مدد کریں گے ہم تو خود اللہ مدد پہ چل رہے ہیں آپ کیسے کہہ سکتے ہو آپ کسی کی آپ کو تو اللہ کی مدد ملے گی نوری بھائی کوئی بات کرتے ہیں کوئی دعا دیتے ہیں کوئی ایک بہن میری پھر زیبی بھائی ہیں کچھ کہتے ہیں کچھ دیتے ہیں تو اس میں زیبی بھائی کی تو نہ کوئی تعریف ہو گئی انہوں نے کون سا لے کر پیدا ہوئے تو ان کو بھی تو اللہ نے دیا تھا دیتا تو اللہ ہی بس تو جب اللہ دیتا ہے تو بندہ کیا کرے گا کچھ نہیں کر سکتا صرف وسیلہ بن سکتا ہے اس کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تو نے مجھے وسیلہ بنایا شکر ہے اور تو نے مجھے گناہگار کو وسیلہ بنا دیا کتنے بچے آپ کے پانچ پانچ بیٹیاں ایک بیٹا پانچ بیٹیاں ایک بیٹا ماشاء اللہ پانچ رحمتیں آپ کے گھر میں اللہ پاک نے پیدا کی بالکل واہ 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 ایک بیٹا ہے کتنا بڑا ہے 18 سال کا ہے کیا کرتا ہے وہ ابھی فی الحال تو کچھ نہیں کرتا وہ جیل میں ہی ہے آپ کے شوہر فوت ہوئے ہیں ان اللہ و ان الیہ راجعون یہ 14 سال شروع ہوئے اب 14 سال ہو گئے تو آپ نے 6 بچوں کو اکیلے پالا جی بالکل کیسے محنت کر کے کیا کرتی ابھی محنت کرتی ہوں نشانتا گھروں کا کام کرتی ہوں روٹیاں پکا کے جہاں یہ ٹھیلے لگے ہوتے ہیں ان کو دیتی ہوں شکر الحمدللہ کہ میں خود محنت کرتی ہوں لیکن اب تھوڑی بیمار ہو گئی ہوں شوگر چلا نہیں جاتا اسی لیے ان دونوں کی شادی ہے جی اللہ بہت خوش رکھے گا بچوں کو بہت خوش رکھے گا دو جو تھی وہ بڑی تھی جی یہ دو بیچ میں ہیں جی اب ایک چھوٹی رہ گئی ایک چھوٹی وہ بس ایک بیٹا رہ جائے گا جی جی
अभी शादी की तैयारियां हो गई, कितनी हो गई हैं? नहीं, कुछ ज्यादा नहीं हुई, थोड़े से बर्तन हुए, कंबल हुआ बस, और एक एक जोड़ा लिया। अल्लाह, शादी का जोड़ा या वैसे जोड़ा? नहीं, वैसे वैसे एक एक जोड़ा हुआ। अच्छा, ससुराल वालों की ज्यादा कोई डिमांड तो नहीं है? नहीं नहीं, उनकी कोई कि वो तुझे, लेकिन मेरी कोशिश है कि इतना हो, थोड़ा बहुत होना चाहिए इनके साथ। दोनों की उम्रें कितनी है? इसकी 18 साल है और ये 16 साल है। अल्लाह, छोटी छोटी गुड़िया अपने अपने घर जा रही है, लेकिन आप अच्छा कर रही हैं। जल्दी जल्दी अपने हो घर, क्योंकि जिंदगी का पता नहीं, मैं बीमार बहुत रहती हूँ कभी कभी। क्या हो गया? शुगर हो गई है। अल्लाह, आसान नहीं होता ना पालना। अल्लाह पालता है, बंदा तो मेहनत करता है। बेटियों का साथ घर पर अगर छोड़े तो बाहर जाके काम करें। माशाल्लाह, मैंने इनको बाहर नहीं निकलने दिया, खुद ही किया जो भी किया। कभी पलट कर किसी ने कहा तो नहीं कि आप तो बाहर जाती हैं? नहीं, कहा आके बेटियों को काम पे लगाओ, मैंने बोला नहीं, जब तक मेरा सांस चलेगा मैं खुद ही करूंगी। हाय सदके, उनको नहीं। और उस तरफ से पकड़ लो बेटा माइक। बहुत मुश्किल होती है एक औरत के लिए एक मजबूत किरदार को पकड़कर वो चले, साथ में अपनी किरदार की भी हिफाजत, अपनी भी इज्जत की हिफाजत और अपनी बच्चियों की भी इज्जतों की हिफाजत करे। मेरी भाई, साबिर भाई, अरशद भाई, डॉक्टर साहबा, रबाब, सब यहाँ पे मौजूद हैं। हम बखुदा, ये मैं इसलिए नहीं कह रही हूँ कि हम शोबे बैठे हैं, हम लोग की जो भी आपस में हम लोग छेड़खानी करते हैं, तंग करते हैं, हमारा बहस में कुछ भी होता है, लेकिन हम एक दूसरे की इज्जत की हिफाजत करते हैं। और ये एक माँ है जिसने खुद के ऊपर झेल लिया। याद है वो केस? याद है वो एक केस था कि माँ ने अपने ऊपर भी साथ साथ अपनी बच्ची को भी उसने मजबूर किया। यहाँ एक माँ है जिसने कहा, जब तक मैं जिंदा हूँ, जब तक मेरे अंदर हिम्मत है, मैं अपनी बच्ची को नहीं कोई भी तकलीफ होने दूंगी। अम्मी ने बहुत अच्छी तरीके से पाला है ना, प्यार से पाला है ना बच्चों? जी। थोड़े दिन में अपनी अम्मी से जुदा हो जाओगी, अपने घर चली जाओगी। अम्मी की सबसे अच्छी बात क्या याद आएगी? बहुत बहुत फखर की बात है कि तुम्हारी इतनी माँ मजबूत किरदार की औरत है। मैं आपको बताना चाहूंगी कि मैं सारे बनी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल की बेहद शुक्रगुजार, मतलब इसलिए नहीं कि वो मेरे अपने भाई का इदारा है, बल्कि इसलिए कि बखुदा बहुत दुआएं लेता है, बहुत दुआएं लेता है ये इदारा, बहुत दुआएं लेता है। भाई, भाभी, तमाम उनका पूरा स्टाफ, खिदमत खल्क में बसालत, सब लोग माशाल्लाह। और जब हमें पता चला, अच्छा ये बताएं मुझे, क्या क्या अब तक इकट्ठा हो गया, क्या क्या चाहिए वैसे जहेज में? जो हो जाए, जैसे कि एक सेकंड मैं चेक करती हूँ क्या क्या हो सकता है। कहाँ है भाई वो लिस्ट? कहाँ है? ये वाली है। अच्छा अच्छा, ये जहेज नहीं है, ये बच्चियों का वो तोहफे हैं जो बच्चियां अपने घर में जाके इस्तेमाल करेंगी ना। जी। अच्छा, फर्नीचर देती हैं आप? पहली वाली बेटियों को तो दो दो चारपाइयां दी, दो दो चार। अल्लाह, जितना हो सका। यार आप तो फाइटर हैं यार, सोल्जर हैं आप। फर्नीचर नहीं दिया दोनों को। मैं आपकी इजाजत से, अपने भाइयों और बहनों की इजाजत से, अपने रब ताला के करम से, अपने आका की नजर करम की वजह से एक हिम्मत कर रही हूँ। अल्लाह ताला साथ देने वाला है। अगर आप मुझे इजाजत दें तो सारिम भाई के साथ मिलकर क्या मैं ये 3-4 दिनों में बच्चियों की शादियों की जहेज की तैयारी कर सकती हूँ? जी, कर लूँ? जी। आप बुरा तो नहीं मानेंगी?
लेकिन मैं ज्यादा जोर भी नहीं डालूंगी जो आप लोगों से हो। अल्लाह आप बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छी हैं आप। शुक्रिया। ये आपकी बेटियां नहीं है, ये पाकिस्तान की बेटियां हैं। ये सब की ये हमारी बहनें हैं। और जो माया खान की बहन होती है ना वो बड़ी डाडी होती है। आप टेंशन ही ना लें, अल्लाह ने बड़ा करम किया है मुझ गुनाहगार पर। बहुत सी बच्चियां अपने घर गई हैं, रब ताला ने मुझे इस गुनाहगार को और भी हिम्मत दे। इलाही आमीन, इलाही आमीन। क्या करें, जायज़ इकट्ठा करें हैं, कॉलिंग लाइंस ओपन कर दें क्या? नूरी भाई, रशीद भाई क्या कहते हैं आप लोग हैं? कॉलिंग कॉल्स पे जिसने जो कर सकता है, जिस तरह जो दे सकता है। हमारी दो बहनें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हम शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से कि इन बच्चियों की शादी की जो तहाइफ हमें चाहिए, जो इनकी जरूरियात हैं, उसमें बेड सेट जाहिर दो हैं, अगर आप एक एक पलंग भी देना चाहें तो वो भी ठीक है, लेकिन किसी पे जोर जबरदस्ती नहीं है। आप हमें कॉल्स कीजिए, कॉल करते वक्त याद रखिएगा आपका नंबर हम लेंगे, तो आप फौरन फोन नहीं काटिएगा। हमें चाहिए कितने, कब इनकी शादी? 10 जुलाई। 10 जुलाई को है जी। 10 जुलाई को। आज क्या तारीख है? 11। आज है 11 जून जी। 11 जून, एक महीना रह गया है। आइए मिलकर अपनी बहन की और अपनी बहनों की शादी की तैयारी करें। हमारी ऑडियंस हमारे साथ है, बा हिम्मत ऑडियंस है, इन सब ने मुझे हिम्मत दिलाई है। तो आइए इस काम को शुरू करते हैं और इनको अपने घर खुशी खुशी रुखसत करते हैं। 10 जुलाई को हमारी बहनों की शादी है। आइए हमें कॉल कीजिए, कोई डिनर सेट देना चाहते हैं हमें, हर चीज कम से कम आप दो, आप भले दो पतीलियों के सेट दे दें लेकिन दो हो। अगर आप जो है वो तवा चिमटा देना चाहते हैं तो आप दो तवा चिमटा दे दें। अगर आप चाहते हैं कि कोई स्त्री की तो टेंशन ही नहीं है, स्त्री उठाओ भाई, यहाँ से उठाओ, कहाँ स्त्री है, यहाँ बिलावल लेकर आ जाओ, बिलावल आ जाओ, आ जाओ आ जाओ, चीजें इकट्ठा करना शुरू कर दो फटाफट। कॉलिंग लाइन 02134300737। यहाँ पे भी आवाम में जो कुछ करना चाहे, जो कुछ देना चाहे, ये माइक लेके जाइए इनके पास, माइक लेके जाइए, जाइए जाइए, आप चले जाइए हाँ इनके पास। कुछ कहना चाह रही है ये माइक में जी? मैं ये कहना चाह रही हूँ कि वाकई हिम्मत और हौसले का काम है जिस तरह इन्होंने जिंदगी गुजारी है। ऐसे ये मुझमें भी गुजरी है, ये मुझमें भी गुजरी, बीती हुई कहानी है कि मेरे भी बच्चे छोटे छोटे थे, मेरे शोहर का इंतकाल हो गया था और मेरी भी 3 बेटियां और 1 बेटा था कि अल्लाह ताला ने सुरखुरू करा कि बेटियों अपने घर चली गई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला इस माँ को भी सुरखुरू करेगा और इंशाअल्लाह। रबाब आप, डॉक्टर साहब मारूख आप, कम से कम गले मिलिए, मुबारकबाद दीजिए, आप फिक्र नहीं करें, इंशाअल्लाह ये अल्लाह की मदद है, बंदा की कोई औकात नहीं है। अल्लाह पाक हमारी बच्चियों, मैं देख के नहीं लाई थी कि यहाँ पे ऐसा कुछ होगा जो मैं दे सकूं। अरे बहन आप आंख मुट्ठी बंद करिए, एक बंद मुट्ठी से दूसरी बंद मुट्ठी में डाल दीजिए, ना हमें दिखाने की जरूरत है ना हमें बताने की जरूरत है। आइए बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह, अल्लाह ताला आपको जिंदगी सेहत दे, बहुत खुशियां दे। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकअल्लाह खैर, जज़ाकअल्लाह खैर। आप बस बंद मुट्ठी में हो। अस्सलाम वालेकुम, दुबई से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी, किसकी कॉल है जी? वालेकुम अस्सलाम माया, आप कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, कौन बात कर रहा है दुबई से? मैं सबीना बात कर रही हूँ। आप सब लोगों को बहुत बहुत सलाम मेरी तरफ से, डॉक्टर उमेरा है, नूरी भाई और सब लोग जितने बैठे हैं वहाँ पे। रबाब आप लोग माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आपको इसकी जज़ाए खैर दे। बहुत शुक्रिया बहन जी। सबीना जी, मैं इन दोनों बच्चियों के लिए मैं बात ही नहीं कर पा रही। क्यों शबीना, क्या हुआ? अल्लाह पाक आपको, आपकी इन आंसुओं को, इस मोहब्बत को, आपकी इस एफर्ट को कबूल फरमाए। अल्लाह पाक तमाम वो वालदैन जो अपनी बच्चियों की शादी के लिए परेशान हैं, अल्लाह पाक झटपट गैब से उनके लिए बहुत सारी मदद भेज दे, बहुत सारी मदद भेज दे। हिम्मत करके बताइए। मैं दोनों बच्चियों के लिए अपनी तरफ से देना चाहती हूँ, अल्लाह ताला कबूल करे। अल्लाह ने ये दिया है मुझे अपनी रहमत से, अल्लाह ताला इसको एक्सेप्ट करे अपनी रहमत से। इन दोनों के लिए 1000 दिरहम देना चाहती हूँ, किस तरह आपके पास भेज सकती हूँ? अरे मेरी जान, आपके हमें पैसे नहीं चाहिए, हमें इनके लिए इनकी शादी के तोहफे इकट्ठे करने। आपका कोई रिश्तेदार यहाँ पर है कराची में? जी
जी है, मेरी नंद है वहाँ पे। ठीक है, आप एक काम करें, आप उनको बोले नंद को कि मैं, आप नंद को पैसे भेजिए और हमें जो भी चीज चाहिए होगी अगर आप समझती हैं तो हम आपका नाम पेपर पेंस पे नाम लिखते जाओ किस किस का कॉल आ रहा है, जैसे ही हमें रिसीव हो जाएगा शबीना आप होल्ड कीजिए, आपका नंबर हमारी टीम वाले लिख रहे हैं। जजाकल्ला खैर, बिस्मिल्लाह हो गई, 27वीं शब आने वाली है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। कॉलिंग लाइंस ओपन है, आइए इन बहनों की शादी की तैयारी करते हैं मिलके, अल्लाह पाक इनकी इनकी दुआओं के साथ। क्या कहें भाई, कुछ कह रहे हैं? नहीं नहीं बिल्कुल, बहुत अच्छा है ना, माशाल्लाह माशाल्लाह। डॉक्टर साहब, जो लोगों के काम आता है अल्लाह सुभान व तआला उसके का अनफक अनफक अलैका, तो मेरे बंदों पे खर्च करो मैं तुम पे खर्च करूँ, अल्लाह अकबर, मेरे बंदों के काम में लग जाओ, खालिक कहता मैं तुम्हारे काम में, अल्लाह अकबर। अच्छा जी, मैं मतलब मैं कोई गिफ्ट नहीं देना चाहूंगी, मैं कैश देना चाहूंगी, आपको दूंगी, आप इनके लिए गिफ्ट ले आइएगा। मैं गिफ्ट नहीं, कुछ चीज ले, कोई चीज ले लें आप एक काम करें ना, मैं रुबाब को दे दूंगी, रुबाब ले आएगी। ठीक है ठीक है, मेरे लिए जाना मुश्किल है तो आप एक काम करें, आप दोनों बच्चों का ब्यूटी बॉक्स आप दोनों जिम्मेदारी ले लें, बच्चों के जो ब्यूटी बॉक्स मेकअप वगैरह का भी गिफ्ट्स होंगे। मैं ब्यूटी बॉक्स नहीं देती, मैं कुछ और दूंगी। कुछ और देंगी आप? ठीक है, आप जो भी देंगी वो लिखवाती जाए मुझे, ताकि मैं डबल डबलिंग ना हो जाए जी। मैं और डॉक्टर साहब दोनों गिफ्ट्स, दोनों का। जुबैर भी कुछ कह रहा है, बेटा लिखती जाओ, डॉक्टर साहब और रबाब की तरफ से भी हो गया और जुबैर भी कुछ कह रहा है। अच्छा, एक छोटी सी, एक छोटा सा मशवरा था कि जो लोग कैश देना चाहते हैं वो कैश दे दें, उसकी वजह नहीं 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 राशिद भाई। अच्छा। किसी का रकम रिसीव करना बहुत बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है, रोजे मैशर आप जवाब दे हो जाते हैं उसके एक पैसे के भी, पैसे में किसी से नहीं लेती। नहीं हम इनको डायरेक्ट नहीं, हम डायरेक्ट कोई कहाँ से पहुंचेगा कैसे पहुंचेगा, एक महीना रह गया है, हमें जिसकी जरूरत है हम वो बात कर रहे हैं, हमें वो चीज चाहिए। जुबैर आप क्या कह रहे हैं? मैं ये कह रहा था मैं डिनर सेट दूंगा दोनों, जो मेरी बहन है, सर पे हाथ रखो जाके बहनों के, दुआएं लो अगर तुम छोटे बनना चाह रहे हो तो, खुश रहो, अल्लाह पाक। जुबैर की तरफ से डिनर सेट दोनों बहनों के लिए माशाल्लाह। अरे वाह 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 वाह, बिल्कीज बाजी खुश हो जाए, आपकी कोई टेंशन मत लीजिएगा, कोई आप परेशान नहीं कर रहा, अच्छा कोई से वैसे अल्लाह ने आपके ये चीजें आपकी थी, हमारे सेट पे इतने से रखी थी, हमें पता था कि आपके पास जानी है, इसके दो सेट पेट में रखे थे, हमें क्या पता इसके पेट से निकलने दो सेट बहनों के लिए हैं, उन दोनों बहनों के तोहफे निकलने थे, हमें क्या पता था, ये तो दोनों की जुबैर के लिए माशाल्लाह जिस तरह ने आज बच्चों के काम लिए, उम्मीद है कि इंशाल्लाह अगले साल इनकी भी शादी होगी। इंशाल्लाह हम रमजान में इनका निकाह आप ही पढ़वा दीजिएगा, क्या ख्याल है इंशाल्लाह, जबरदस्त। अच्छा, आप कॉलिंग लाइन ओपन है 02134300737, आप लोगों में से भी कुछ कोई करना चाहे, हमें जरूरत है, मैं चाहूंगी कि दो जोड़े बच्चियों के जरूर हों, प्यारे प्यारे से जो भी हों वो जोड़े, अगर वो प्यारे से हों ताकि वो तैयार होने जाएं, और मैं अपनी बहन सुमेता की तरफ से, हाउस ऑफ ग्लैम की तरफ से, रिजवाना की तरफ से, इन दो बच्चियों का मेकअप डन मैं कर रही हूँ, मुबारक हो, मेकअप लिख लो बेटे जल्दी से, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रहा है, कहाँ से? साजिद बात कर रहा हूँ दुबई से। कौन? शाजिब। दुबई से जी शाजिब, फरमाइए भैया। साजिद एक जी, 30,000 रुपए। पैसे नहीं चाहिए, पैसे नहीं चाहिए, पैसे नहीं चाहिए। अगर आपको आपका कोई रिश्तेदार है कराची में तो आप उनको कह दीजिए कि पैसे रख के कोई भी हमें एक चीज चाहिए जो दो दो अदद हो। बहुत शुक्रिया, ठीक है, बहुत शुक्रिया। तो नंबर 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 इनका लिख लीजिए, नंबर कंट्रोल रूम में है, नंबर लिख लीजिए जी। रबाब कुछ कहना चाह रही है? लिखवा दिया, लिखवा दिया, वेरी गुड। आप लोगों में से कुछ भी कोई गिफ्ट देना चाहे, हुजूर देखे हुआ था माइक के साथ कुछ हुआ था? अच्छा ठीक है, यहाँ पर हमारे साथ बिल्कीस बाजी है, सारिम भाई भाभी के साथ मिलकर हम लोग इन दोनों बच्चियों को रुख्सत करेंगे, रमजान में की हुई एक नेकी अल्लाह पाक कबूल कर ले, अल्लाह पाक इस मेहनत को कबूल कर ले, और अल्लाह करे जिस जिसने जो वादा किया है वो पूरा हो जाए, ताकि इनकी खैर व आफियत के साथ इनकी रुख्सती हो सके। मुझे बल्कि भाई बताइएगा कि 10 जुलाई को कितने बजे आप रुख्सती कर रही हैं, निकाह कर रही हैं, निकाह के बाद हैं? पहले निकाह होगा। अच्छा, जैसे कि पहले बारात आएगी फिर निकाह हो जाएगा, फिर रुख्सती 5 बजे तकरीबन हो जाएगी, 5 बजे तक रुख्सती हो जाएगी। ठीक है, मुझे ये बताइए कितने आप घर के बाहर ही लगाएंगी टेंट?
नहीं कोई घर किराए किसी से लूंगी। अच्छा आदमियों को कहीं बिठाएंगे, लेडीज को कहीं ऐसे ही कुछ करना, कहीं बिठाएंगे। अच्छा ऐसा भी हो सकता है कि अगर कोई डेकोरेशन वाला ये कह दे कि भाई मैं लगा देता हूँ टेंट आपके घर के पास, वहीं पर बीच में करात लगा के औरतें वहाँ नहीं लग सकता, हमारा घर बहुत छोटा है। घर के बाहर नहीं, घर के बाहर तो गली बिल्कुल भी छोटी छोटी है, और बिल्कुल छोटी छोटी है। फिर कहाँ करेंगी, वहीं घर के करीब कोई जगह देखेंगे, किसी से जगह लूंगी, जैसे कि कोई रहते हैं उनको कहूंगी कि एक दिन के लिए जगह चाहिए बारात शादी। ठीक है, तो हम किसी से बात करें कि कोई जैसे कि टेंट लगाने में मदद करवा दे या खाना कर दे, ऐसा कर सकते हैं। टेंट नहीं लगवाना है, टेंट नहीं लगवाना, खाना करवाना है। कितने कितने लोग हैं खाने वाले? कम से कम 100-150 हो जाएंगे। 100-150 हो जाएंगे, 100-150 लोगों के खाना। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैं फातिमा बात कर रही हूँ कराची से। जी फातिमा अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं बहन? जी अल्लाह का करम, आपकी दुआ। और ये ना मुझे माया, इन दोनों बहनों को मैं जूसर ब्लेंडर दिला दूंगी, अलग अलग जूसर ब्लेंडर शायद हमारी टीम भी दे रही है ऑलरेडी, लेकिन चले आपने फोन कर दिया तो कोई बात नहीं, आप अपना नाम लिखवा दीजिए। हाँ अगर कोई चीज कम हो आप मुझे बता देना। हाँ तो ऐसा करते ना कि क्या कहते हैं, जूसर ब्लेंडर तो है हमारे पास, आयरन नंबर हम ले लेते हैं, आप टी सेट ले लें या पतीले के सेट दो ले लें, है ना? अच्छा ये ले लूंगी। ठीक है आप नाम लिख लो मेरा। आप होल्ड करें, अभी टीम नंबर लिख लिए, आपका नंबर लिख रही है टीम। बहुत शुक्रिया मेरी बहन ने कॉल किया, इनका नाम मेरे साथ जहन से निकल गया। हम वक्फे के बाद आ रहे हैं, आइए इन बहनों को मोहब्बत से खुलूस के साथ दुआओं के साथ रुखसत करके ऐसे अपने घर में जाएं कि मेरी बहनें ये कह सके कि माया और माया बाजी की पूरी फैमिली मेरा मैका है, ऐसे नजर आना चाहिए। वक्फे के बाद हमारे साथ रहिएगा, हम हाजिर होते हैं। इजारा कुछ नहीं अपना हस्ती पर, जारा कुछ नहीं सब उन्हीं का है हमारा कुछ कुछ नहीं। जान दी है जिसने उनके नाम पर कुछ नहीं। बेच दे खुद को नबी के नाम पे, कुछ नहीं ऐसे सौदे में खसारा कुछ नहीं सब उन्हीं का है हमारा कुछ नहीं सब उन्हीं का है।
कुछ नहीं। जीती रही है, सुभान अल्लाह। मारुख रियाज ने अभी यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत कलाम पढ़ा, सब उन्हीं का है हमारा कुछ नहीं। यही तो कह रही थी मैं बिल्कीस बाजी कि हमारा तो कुछ नहीं है, सब उन्हीं के नाम के सदके हैं, क्योंकि हम पल रहे उनके टुकड़ों पर हैं और कुछ नहीं है बस। बहुत ही खूबसूरत कलाम बेटा, जीती रहो, खुश रहो। खदीन हजरात, यहाँ पर हम अपनी बहन बिल्कीस बाजी की दोनों बेटियाँ जो हमारी छोटी बहनें हैं उनकी शादी की वो तहाइफ इकट्ठे कर रहे हैं जो हम उनको तोहफतन देना चाहते हैं, ऐसा वसीला बनना चाहते हैं कि इनकी शादी में जो हो सके आप लोग आगे बढ़कर इसे हमें जो ज़रूरत है। मेरी टीम ने एक लिस्ट बनाई है, इसमें दो पलंग अगर हो जाएं, दो आम से सोफा सेट, कोई इतना वो नहीं हो कि माशाल्लाह सब साहिब ऐसे थे, जो कर सके जितना आप कर सकें। अच्छा, इसके अलावा केटरिंग, तकरीबन 150 लोगों का खाना, कोई भी एक चीज़ हो सकती है, बिरयानी हो सकता है या कोरमा रोटी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। 10 जुलाई को हमारी इन बहनों की रुख्सती है दोपहर में, 150 लोगों का खाने का है। अभी तक जो है वाटर सेट और दो सूट्स जो हैं वो मारुख की वालदा ने अभी मुझे कहा है कि बेटा वो मेरी तरफ से लिख लो। अच्छा, टी सेट जो है वो दो रह गए हैं, ये लिख लिया कि टी सेट किसी ने दिए हैं ना, अभी नहीं दिए, टी सेट अभी रह गए, दो टी सेट हमें चाहिए। पतीले सेट जो हैं वो हमारे वो रह गए हैं, अभी पतीले सेट अभी नहीं हुए, तवा और चिमटा अभी नहीं हुआ है। यहाँ पर दो ब्लेंडर ग्राइंडर मौजूद हैं, सुरमा वाला की तरफ से स्टीम फेशियल दो होने चाहिए, स्त्रियां दोनों आ चुकी हैं, जो जो होता जाएगा वो इनके घर पहुंचता जाएगा, अल्लाह पाक इनको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। जोड़े चाहिए हमें दो, अगर आम सा टीवी दो हो सकें, अगर आप एक करना चाहें तो एक हम किसी और से कर लेंगे, कोई मसला नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है। हेलो, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी भाई, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? मैं कराची से बात कर रहा हूँ, साबिर अली बात कर रहा हूँ। जी साबिर भाई, साबिर भाई टीवी की आवाज जो है बंद कर दें प्लीज। अच्छा, मैं इन बच्चियों के लिए 10,000 का मतलब डोनेशन देना चाहता हूँ। डोनेशन नहीं चाहिए, अगर आप इन 10,000 में से दो जोड़े लेकर हमें भेज दें तो हम वो रिसीव कर लेंगे। नहीं, मैं असल में ये कि मैं बीमार हूँ, असल में मेरी तबीयत सही नहीं है। अल्लाह अकबर, आपका कोई अपना रिश्तेदार है घर में? नहीं, मेरे ये कि यहाँ पर ये कलेक्ट कर सकते हैं तो? भैया पैसे हम नहीं ले सकते, पैसों के लिए हम बहुत जवाबदेह हो जाते हैं, मैं पैसे मेरे हार्ट पेशेंट हूँ। अच्छा, अल्लाह आपको सेहत दे, आप एक काम कीजिए, आप अपना नंबर लिखवाइए, आपका कोई रिश्तेदार है? लिखवा दिया। अच्छा गुड, आपका कोई रिश्तेदार है यहाँ पर, कोई दोस्त मिलने वाला? नहीं, यहाँ पर तो कोई नहीं है मतलब। ठीक है, ठीक है, आप फोन रखिए, हम देखते हैं, हम अपने सीनियर से बात करेंगे, क्या हो सकेगा आपके नाम के साथ इंशाल्लाह कोशिश होगी, क्योंकि आपने बताया कि आप बीमार हैं तो हम देख लेते हैं क्या हो सकता है। इन बच्चों के लिए जाहिर है खाना का भी हमें करना है, ब्यूटी बॉक्स कॉस्मेटिक्स का जो होता है हम किसी ब्रांड से बात करते हैं कि वो कर लें, दुल्हन माशाल्लाह इनके बनने का जो है इंतजाम हो गया है, हाउस ऑफ ग्लैम की तरफ से इनका मेकअप हो जाएगा, प्लस मेहंदी भी हो जाएगी, मेहंदी, अरे मेहंदी भी हो जाएगी, प्याली प्याली बहनों के हाथों में, छोटे छोटे हाथों में मेहंदी लगेगी, क्यूट, इतनी अच्छी लगेंगी दोनों इंशाल्लाह। अच्छा, इसके अलावा बेडशीट्स या गद्दे जरूरत होती है, या लिहाफ दो सेट, यानी कि एक बड़ा और एक दूसरा भी बड़ा, इस तरह करके दो दो हम रिसीव करना चाह रहे हैं। आइए बढ़कर बिल्कीस आपा के इस दर्द को, इस तकलीफ को सारे बनी वेलफेयर ट्रस्ट के साथ आइए मिलकर इन बच्चों को रुख्सत करते हैं, और मजेदार बात यह है कि इन बच्चियों की रुख्सती हम आपको न्यूज वन पर पूरी एज इट इज दिखाएंगे, जिस वक्त इनकी रुख्सती होगी वैसे ही आपको वो नजर आएगी इंशाल्लाह, ये कवरेज न्यूज वन पर आप देख सकेंगे इंशाल्लाह रमजान के बाद 10 जुलाई को। अस्सलाम वालेकुम, कौन कॉल कर रहा है, कहाँ से? हेलो, गुलाम मुस्तफा बात कर रहा हूँ। जी गुलाम मुस्तफा साहब, फरमाइए सर। जी वहाँ मेरा भाई वगैरह कजन वगैरह है कराची। ठीक है जी, कयूमाबाद। जी तो मैं जो बेटी है हमारी बहन है इनकी मदद करना चाहते हैं। अच्छा बिल्कुल ठीक है, आप कुछ भिजवा दीजिए जो मैंने लिस्ट बताई है उनमें से। जी भाजी, मैंने नंबर लिखवा दिए मैंने। ठीक है, सही है, तो आप क्या देना चाहेंगे इनको?
ओह आपकी कॉल कट गई, सो सॉरी। आप लोगों में से भी कोई भी आम सूट भी हो, क्योंकि देखिए गर्मियां भी हैं, कोई भी आम सूट भी हो सकते हैं। अच्छा रूबी आपा की तरफ से आज चलिए कल मैं देती हूँ, देखती हूँ अगर पहुंच गया तो वो भी। अच्छा हिमानी की तरफ से बेटा ये दो जो है ना ये भी इधर ला के रख दो इनके लिए, और साथ साथ और क्या क्या चीजें हैं, ये जो केटल है ये भी दो दो रख दो सामने। आप लोग की कॉल्स के मंतजर हैं, इन बच्चियों की शादी है 10 जुलाई को इंशाल्लाह, और हम चाहते हैं कि आप बढ़ चढ़कर इन बच्चियों की शादी कराएं। कोई खूबसूरत सा कोई रिजवान कोई ऐसा एक सेहरा बच्चियों के लिए कोई याद है इस तरह का, बड़ा हम पुराने जमाने बड़ी खूबसूरत सेहरे होते थे। आपको रबाब को माइक दीजिए, रबाब को माइक दीजिए जी। इस कायनात की सबसे अजीम शादी मौला मुश्किल को शायद कायनात बीबी सलाम अल्लाह की शादी है, सुभान अल्लाह। उसी हवाले से सिर्फ एक बंद आपकी समातों की नजर करती चलती हूँ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल फरजहुम अजमईन। मौला इनको खुश रखे, इनको आबाद रखे, जिस घर जाए परवरदिगार इनके दम कदम से उस घर में खैर बरकत अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। अली के साथ है जहरा की शादी, अली के साथ है जहरा की शादी, सभी खुश है सभी खुश है सभी खुश है सभी खुश है, खुदाई और खुदा भी। अली के साथ है लड़का है खुदा के घर का, लड़की है नबी के घर की, लड़का है खुदा के घर का, लड़की है नबी के घर की, और जो समा का मालिक ये मलका बहरोबर की, वो और जो समा का मालिक ये मलका शाहजादी। अली के साथ है जहरा की शादी, अली के साथ है जहरा की शादी, में मिले मैं कैसे उनको सरो जन्नत दोनों, ये सारा नमक और पानी हक मेहर मिला जहरा को, सलामी में जहरा की शादी। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला जो है इस मुबारक शादी के सदके इन दोनों बहनों की शादी खानावादी बिल्कुल, इससे बड़ा तोहफा माया और क्या होगा कि हम उनके सदके में दुआ देते हैं कि हमारी बहनें आज शादा रहा। अल्लाह से बड़ा तोहफा। आप लोगों की कॉल्स हम ले रहे हैं, डोंट वरी अबाउट इट, जब तक ये ट्रांसमिशन चल रही है, क्योंकि 10 जुलाई को शादी है, आप आज कल परसों जब तक ईद नहीं होती आप हमारी बहनों की शादी की तैयारी हमारे साथ मिलकर कर सकते हैं। आप शुरू करते हैं साथ साथ, डॉक्टर साहब अभी 5-5 सूट दे रही हैं इन दोनों बहनों के लिए, वाह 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 डॉक्टर साहब की तरफ से जबरदस्त। अभी मुझे कुछ कहना है लेकिन मैं ऑनियर कहना नहीं चाहती, ब्रेक में कहूंगी। यहाँ पर आज डॉक्टर साहब का सेगमेंट सेहतमंद रोजा, आज की मेहमान है उनके साथ डॉक्टर बतूल, शुरू करते हैं सेहतमंद रोजा डॉक्टर मिराइल के साथ। अस्सलामु अलैकुम, कैसे डॉक्टर साहब, डॉक्टर्स कैसी हैं आप, खैरियत से हैं, जबरदस्त। अच्छा जनाब बतूल बहुत बहुत आपका शुक्रिया, आप एक बार फिर आए, बहुत शुक्रिया के जो है उमर राहिल ने और आपने करीब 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 बहुत शुक्रिया बुलाने का। नहीं नहीं, इट्स एन ऑनर फॉर मी। नहीं नहीं, थैंक यू सो मच। आप देख रही हैं कि माशाल्लाह बच्चियों की शादी की तैयारी में हम लगे हुए हैं इस वक्त, और बहुत जबरदस्त और अच्छी शादी होने जा रही है इंशाल्लाह, खाना आबादी के साथ। हाँ, जिस प्लेटफॉर्म से हो रही है वो, और जो दुआएं अभी सबने मिलकर दी हैं वो इंशाल्लाह इंशाल्लाह बिल्कुल कबूल और मकबूल होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। वैसे मैं 5 जोड़े दे रही हूँ बहनों को हैं, और अब आप भी गिफ्ट दे रही हो,
चलेंगे 10 जुलाई को? बिल्कुल इंशाल्लाह। क्या ख्याल बेकुल, है बिल्कुल। तो सब आज क्या कर रहे हैं हम सेगमेंट में? ऑरेंज वाला वो माइक ऑन नहीं है, आज होगा वैसे आपस की बात होगा सेकंड में? अच्छा जी नहीं हुआ हो गया हो गया हो गया। अच्छा जी आज हम ट्रीटमेंट करेंगे और बल्कि हम बच्चियों का भी ट्रीटमेंट करेंगे यकीनन इस्फत हिजाब में। हाँ। आज हम जो है ना ये तो बिल्कुल इट्स अ फ्री ट्रीटमेंट, इनको जो भी करवाना है हैंड फीट फेस व्हाट एवर कोई भी अल्लाह ना करे अगर प्रॉब्लम है जो भी स्किन की सारी चीजें सब कुछ जबरदस्त सा इनको जो है वो प्री मेकअप सारी चीजें दी जाएंगी इंक्लूडिंग ऑल द ट्रीटमेंट्स, उसमें जो है वो माइक्रोडर्म एब्रेजन भी होगा व्हाइटनिंग ट्रीटमेंट भी होगा सारी चीजें सारे मेरी तरफ से। वाह भाई वाह भाई, मैं भी इनकी बहन हूँ, मैंने भी शादी में शिरकत कर ली मैं भी इनके साथ, मेरे बगैर कुछ नहीं कराएंगे। एक बहन फ्री, देखे एक बहन, देखो ये तो हमेशा से फ्री है ना, हमेशा से फ्री है। ठीक है दोनों का शादी से पहले पूरा फेशियल ट्रीटमेंट सारी चीजें सब माशाल्लाह मेरे लिए। एक कॉलर पे आप ले लूं तो? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं? मोहम्मद अकबर बात। मोहम्मद इर्तजा अकबर। अकबर जी, अकबर साहब फरमाइए। मैं कुरान पास देना चाहता हूँ दोनों बहनों को और जाना मैं। अल्लाह सो स्वीट। आप कहाँ पर हो भाई? मैं कराची से हूँ। कराची से ही है, नाम भी साथ लगा दीजिएगा जो कॉलर्स हैं। क्या नाम बताया? मोहम्मद अकबर। मोहम्मद अकबर। अकबर अकबर आप दे रहे हैं कुरान पाक और दो जानमाज़। दो कुरान और दो जानमाज़। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, अल्लाह पाक ने आपके लिए ऐसे ऐसे प्यारे प्यारे वसीले पैदा कर दिए, बस मैं और कुछ नहीं कह सकती। बहुत शुक्रिया मेरे भाई कॉल करने का। तो अब तक जो जो हो गया लिस्ट में थोड़ी देर में शेयर करूंगी क्या क्या रह गया, बस वो फिर जरूरत होगी इंशाल्लाह। जी डॉक्टर साहब। अच्छा जी आज जो हम ट्रीटमेंट बता रही हैं बतूल, हम लेवल बढ़ाए डॉक्टर साहब का, नेचर ऑफ साइंस के साथ बताएंगे। ये है डायमंड पीलिंग। डायमंड पीलिंग माइक्रो डर्मोब्रेजन होता है। अच्छा ये मशीन से करेंगी बतूल, और यहाँ पे अगर कोई हमें मिल जाए तो उसके फेस पे नहीं, कोई क्या मिल जाए मैं करवाऊंगी, मैं नहीं करने दूंगी किसी को, पहले मैं नहीं नहीं ये कोई बात नहीं, मैंने आज तक कभी नहीं करा, मैं लड़का बनी हूं। हम होस्ट के नहीं करते हैं, हम होस्ट के नहीं, मैं होस्ट हो ही नहीं, मैं घोस्ट हूं। घोस्ट हम घोस्ट का करते हैं, घोस्ट का करते हैं और होस्ट करते हैं। ये ऐसी बहने हो तो रिकॉर्ड लगाने की किसी और गैर को क्या जरूरत होगी। अरे तेरा बहुत शुक्र, अच्छी चुड़ैल मामा बहने दीदी मुझे, अरे बहुत शुक्रिया। अभी हाजिर होते हैं इन चुड़ैल मतलब इन डॉक्टर के साथ, अभी हमारे साथ रहिएगा। इससे पहले मुझे मार पड़ना जरूरी है, आप लोग इटली से वक्फा ले लें।